मेरे पापा घर का सारा कपड़ा मुझे धोने को देते हैं। चिंकी ये ले अभी धो दे। अरे पापा और कितना कपड़ा लेकर आओगे? मैं नहीं धोऊंगी, मेरा हाथ दुखने लगता है। चलो धो देती हूँ, कोई बात नहीं। ये क्या मेरे पापा के जेब में है? ओ ये तो पैसे हैं, 100 रुपए। चलो इसको मैं छुपा लेती हूँ, आइसक्रीम खा लूंगी। चिंकी मैंने इसमें पैसे रखे थे। मुझे नहीं पता पापा। फिर बदमाशी करेगी? फिर बोल। अरे बेटा तेरी मम्मी आ रही है, जल्दी से रोने का नाटक कर। मुझे नहीं रोना है झूठ मूठ का। अरे चिंकी बेटा ये ले पैसे, अब तो रोने का नाटक कर। हाँ पैसे मिल गए, चलो रो लेती हूँ थोड़ा।